पैरिस से इस्लामाबाद के लिए जा रहे हैं, एक वजह से बच्चे लोग मार रहे हैं, कोई फिक्र नहीं है। बच्चे ने आपको कुछ शर्म है इस बात की बच्चे खोलो दरवाजा क्यों नहीं खोल दरवाजा से बैठे बंदे मार देने में सफाई कोई नहीं आएगा। खुदा के वास्ते दरवाजा दिखे दे रही है ऊपर से खुदा के वास्ते महीने का बच्चा बच्चे का दरवाजा खुलवा दे। खुदा के वास्ते उस बंदे को कौन दरवाजा खुलवाए। ये जी ये बात है जो बिल्कुल खामोश खड़ा है यहाँ, इन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है इस बात की। एक माँ का बच्चा है, छोटे बच्चे की हालत देखे इधर। दरवाजा खोल के बच्चे की जान पे बनी है। इसका कौन होगा जिम्मेदार? आप होंगे। बच्चे को कुछ हो गया मसला क्यों सर? इसके जिम्मेदार आप होंगे अगर बच्चे को कुछ हुआ तो। ये याद है इतने बदतमीज और गिरा हुआ यार। देखिए सब लोग बच्चा गिर रहा है। एयर फ्रांस का मसला है, वो हैंडलिंग एजेंट है, उसने प्रॉपरली एसी वैन भी पहले हटा दिए, उसको दोबारा सख्ती से कहा गया है जब फ्लाइट लेट हो जाए तो फ्लाइट प्लान दोबारा बनता है। ये मसला है और मेरा स्टार्ट हो यहाँ 2 घंटे बिल्कुल 2 घंटे बिल्कुल बताए नहीं। सर मैं तो मेरे भाई मेरे पास में कुछ नहीं है। कैप्टन का और एयर फ्रांस का मसला है यार। आप पहले बताते नीचे बता देते लोगों को यार याद था 2 घंटे आप बैठ रहे थे। मसला ही नहीं है, आप मुझे वैसे ही सुनाना चाहते हैं सुना लें, मारना चाहते हैं मारे आप लोग आप राम कैसे पूछेंगे? मैं बता रहा हूँ अब आप सुन लीजिए। उसकी एसी वैन भी जल्दी हटाइए, उसकी और अभी आपको फ्लाइट प्लान देंगे तो हम चल पड़ेंगे। और जो ही चले अब दूसरी बात से एक जुमला और मैं भी 35 साल अगर फ्रांस में हो गया मुझे, मैं फ्रांसों को चलता हूँ, वो ऐसे आप पक्के नहीं कर सकता। पिछो ले लो यार, मेरी गल की क्यों नहीं करते? सारे अंदर हो सारे अंदर ना हो